परिंदा मार्केट में एलडीए ऑपरेशन के खिलाफ दरखास्त पर अहम पेशरफ्त। लाहौर हाई कोर्ट में दाता दरबार के सामने परिंदा मार्केट में एलडीए ऑपरेशन और परिंदों की मुबैना हलाकत के खिलाफ दरखास्त पर दरखास्त गुजार की वकील को अदालत के मजीद मुआवनत करने की हिदायत कर दी। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शहराम सरवर चौधरी ने एडवोकेट इज्जत फातिमा के तवस्सुत से दायर दरखास्त की समाअत की। दरखास्त में पंजाब हुकूमत, एलडीए और महकमा वाइल्ड लाइफ को फरीक बनाया गया। वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि एलडीए ने 7 नवंबर को परिंदों और पालतू जानवरों की मार्केट में बगैर इत्तला ऑपरेशन किया। ऑपरेशन के दौरान सैकड़ों परिंदे, बिल्लियां, कुत्ते और खरगोश मलबे तले दबकर हलाक हो गए। एलडीए ऑपरेशन से पहले किसी जानवर को निकालने या महफूज करने का इंतजाम नहीं किया गया। वकील ने नुक्ता उठाया कि एलडीए का ऑपरेशन और कार्रवाई आइन के आर्टिकल 4, 9 और 14 की खिलाफ वर्जी है। जिंदगी और वक़ार का हक जानवरों को पर भी लागू होता है, लिहाजा परिंदा मार्केट में एलडीए ऑपरेशन को गैर कानूनी और गैर आइनी करार दिया जाए। वकील ने इस्तदा की कि जानवरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वाज़ेह उसूल और रूल्स बनाने का हुक्म दिया जाए। ऑपरेशन करने वाले गैर जिम्मेदार अफसरान के खिलाफ इंक्वायरी की जाए। अदालत ने दाता दरबार के सामने परिंदा मार्केट में एलडीए ऑपरेशन और परिंदों की मुबैना हलाकत के खिलाफ दरखास्त पर दरखास्त गुजार के वकील को अदालत की मजीद मुआवनत करने की हिदायत कर दी।